अच्छा, ये डेज़ी बनी हुई है। अब एक साइड देखनी है। सबसे पहले इसको इधर लेके जाना है नीचे, तो ग्रीन और इधर भी ग्रीन होना चाहिए। पहले ये मिलाना है आपस में, ये आ गया ग्रीन। अब इसको 2 दफ़ा राइट पे टर्न करना है तो ये नीचे चला जाएगा। ये देखो, ये तो नीचे आ गया, ये ऊपर से चला गया नीचे। अब इसको नीचे लेके जाना है इधर, और रेड को रेड के साथ मैच करना है। ये रेड रेड मैच हो गया। अब इसे घुमा दिया नीचे की तरफ, तो ये भी आ गया नीचे। अब इस वाइट को नीचे लेके जाना है इधर, ब्लू ब्लू मैच किया और इसको नीचे ले गए। अब इस वाइट को नीचे लेके जाना है, ऑरेंज ऑरेंज मैच करेंगे। ये ऑरेंज ऑरेंज मैच हो गया, इसको घुमाया, नीचे चला गया। इस तरह नीचे लेके आना है। ये कलर, ये कलर, ये आपस में मैच करना चाहिए।